क्या बेटा? जी। अब जी का नंबर आ गया। हाँ जी बनाओ बनाओ बनाओ। जी और जी जी गुड जी गुड जी। गुड। सी माने क्या होता है बेटा? कैट। कैट माने? बिल्ली। बिल्ली। बनाओ। म्याऊ म्याऊ करके बनाओ। बिल्ली। कैट। ए जी। गुड बेटा। म्याऊ। बनाओ बनाओ। जी। ओए। चाहिए। नहीं नहीं मिट रहा। नहीं। लो हो गया सही। बेटा बनाओ। पापा अभी पूरा कंप्लीट होने वाला है। हाँ करो, कंप्लीट करो, अभी कंप्लीट होने वाला है। बनाओ। जी। हम्म ए टी। गुड। पापा तब मैं छोटी थी ना, तब मैं ची नहीं बना पाती थी। अब सीख गई बनाना। हाँ। ठीक है बनाओ चलो। सी बनाओ। और अक्षर बेटा पास पास लिखो, पास पास बनाओ, पास पास में। ए पास में बनाओ। गुड। इसके बगल में टी बनाओ, पास में बिल्कुल। गुड। अब सही है बेटा, अब सही बनाना सीखी। बनाओ। एक और रह गया बेटा, है ना? हाँ, बनाओ। गुड गुड बेटा गुड। टू थ्री फोर लो पढ़ लो। फाइव सिक्स सेवन एट नाइन 10